ऐसे चल पाते हैं। हाँ। अभी कोई स्टिक विस्टिक तो नहीं पकड़ते हो अभी? नहीं ठीक। ये कब से चल पा रहे हैं आप ऐसे? करीबन हो गए 1 साल। 1 साल लेट हो। क्या गिर गए थे? नहीं गिरा भी नहीं था। ये कमर तो बता दी होगी तुम्हारे, कमर में दर्द कब से है? कमर में दर्द नहीं है इतना। देखो ये भी मना कर रहे हैं कमर में दर्द ना। ये जॉब के बाद रिटायर्ड होने के बाद ही इनका ये प्रॉब्लम। हाँ देखो अब इनकी ये देखो ये रहा। और देखो दूसरे पैर में ये देखो ये समझ गए। अब ये देखो ये रहा ये देखो ये रहा ये और ये घुटने इनके ये रे और देखो घुटने इनके ये रे देख लो कंडीशन ना अंदर मुड़ेंगे ना बाहर मुड़ेंगे। देखो ये रे देखो ये रे तुम्हारे अभी इस कंडीशन पे नहीं है। आप अभी इसी कंडीशन पे नहीं है। हाँ देखो ये रही समझ गए ये रे छोड़ो। देखो ये इनकी कंडीशन देखो ये रही देखो ये समझ गए। अब तो मैं एक चीज और बता दूं। देखो मैंने इतना देखा है ना। उठो उठो चलो चलो तेज करो। चलो थोड़ा सा ये बताओ घुटने ढीले लगे या भारी लगे? ढीले लगे। हैं? ढीले। लेट जाओ ठीक हो जाओगे।